सुंदरबन नाम का एक बहुत ही सुंदर जंगल था। यहाँ सारे जानवर एक साथ मिलजुल कर रहते थे। यहाँ अब दिवाली का माहौल खत्म हो चुका था। सारे जानवर दिवाली की तैयारी धूमधाम से काफी थक चुके थे। अब तो बस आराम ही करना चाहते थे। अब ठंडी भी चालू हो गई थी। सभी जानवर अब ठंडी के लिए लकड़ियाँ और ढेर सारा खाना जमा करने में जुट चुके थे, ताकि ठंडी में खाने के लिए बेवजह घूमना न पड़े और शेर खान का सामना न करना पड़े। शेर खान ने बेवजह घूमना मना किया था। अगर कोई बाहर का शेर अपने सुंदरबन में आ गया तो कोई मासूम शिकार न बन जाए। इसी जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहती थी। उसका नाम था रूही। वो बहुत ही चालाक और चतुर थी। पलक झपकते किसी को भी उल्लू बना देती थी। इस बात में उसका हाथ कोई नहीं पकड़ सकता था। अरे एक बार तो उसने कल्लू उल्लू को भी उल्लू बना दिया था। अब बोलो। एक दिन भोलू कौवा भूख के मारे मरा जा रहा था। घूम घाम के थक चुका था, लेकिन खाना कहीं नहीं मिला। वो सोच रहा था कि आज खाना नहीं मिला तो उपवास हो जाएगा। उड़ते हुए वो जंगल के बाहर खेतों में जा पहुंचा। वहाँ कुछ किसान खाना खा रहे थे। कुछ खाना बच गया था, सो उन्होंने अपने खेत के कोने में डाल दिया। भोलू की दूर तक नजर थी। जैसे ही वहाँ से सब किसान चले गए, लपक के उसने वहाँ से रोटी का टुकड़ा उठा लिया और जंगल की तरफ उड़ चला। मन में वो सोचने लगा, आज अगर मुझे खाना नहीं मिलता तो मैं रात को सो भी नहीं पाता। भला हो उस किसान का। जंगल के अंदर जाकर भोलू एक पेड़ की शाख पर जाके बैठ गया। थक चुका था, सो अब खाना खा के आराम करना चाहता था। अचानक उसको रूही दूर से आते हुए दिखी। रूही ने भोलू को दूर से देख लिया था और उसकी पारखी नजर ने उसके चोंच में रखे रोटी के टुकड़े को भी। उसने मन में ही रोटी चुराने का प्लान बना लिया था। पेड़ के नीचे आते ही रूही सुर में गाने लगी। उसका बेताल सुर का गाना सुन के भोलू को हंसी आने लगी, लेकिन उसको ये पता था कि ये सब उसकी चाल है। ये पैतरा काम नहीं आने पर लोमड़ी ने एक तरकीब लगाई। रूही बोली, भोलू भाई, मैंने सुना है तुम बहुत अच्छा गाना गाते हो। क्या तुम मुझे गाना गा के सुनाओगे? इस बात पर भी भोलू कुछ भी नहीं बोला। रूही फिर बोली, क्या हुआ भोलू भाई, नाराज हो क्या? मैंने सुना है सारे सुंदरबन में तुमसे सुरीला कोई नहीं। मैं सच बोल रही हूँ, सबको बोलते हुए सुना मैंने। तुम कोयल से भी मीठा गाते हो। अब भोलू कौवे से रहा नहीं गया। रूही लोमड़ी के उकसाने से वो चने के पेड़ चढ़ चुका था। उसको लगने लगा कि वो बहुत बड़ा गायक है। कोयल से भी अच्छी आवाज है उसकी। और ऐसा मन में सोचते ही वो गला फाड़ के गाने लगा, काव। जैसे ही भोलू ने अपना मुंह का खोला, उसके मुंह में जो रोटी दबाए रखी थी वो जमीन पे जा गिरी। रूही लोमड़ी इसी फिराक में थी। लपक के उसने वो रोटी खा ली और जंगल में भाग गई। इधर बेचारा कौवा भूखा ही रह गया और अपनी गलती पे पछता रहा था, खुद को कोस रहा था।